अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स वेलकम टू माय चैनल बलोचिस्तान बर्ड्स। व्यूवर्स, मेरे पास एक आई फ्लैर की पिजन आई फ्लैर की जोड़ी है, पेयर है, तो मैंने सोचा आपके लिए एक वीडियो बना लूँ। व्यूवर्स ये रहे मेरे आई फ्लैर। व्यूवर माशाल्लाह इनर है। व्यूवर माशाल्लाह इनर है और इसके पर मैंने काट दिए व्यूवर, क्योंकि मैंने इसे जोड़े लगाए इसीलिए मैंने इसके पर काट लिए व्यूवर। ये माशाल्लाह देख के व्यूवर, इसके पर ये दुम है माशाल्लाह व्यूवर। और इसके पैर चेक करें व्यूवर, माशाल्लाह पैर पर भी बाल है व्यूवर। और इसके पंजे देखे व्यूवर, काली काली है व्यूवर। और इसके सर पर देखे एक छोटी है व्यूवर, माशाल्लाह नस्ल वाला है व्यूवर। आप चेक करिए आंखें देखे व्यूवर, बिल्कुल माशाल्लाह किस तरह से बिल्कुल आंखें व्यूवर। और इसकी मादी देखे व्यूवर। देख इसके सर पर माशाल्लाह बहुत इसको मारा है व्यूवर, सर से इसके खून बह रहा है, तो मैंने इसको ट्रीटमेंट किया, इलाज किया। वही भी आई फ्लैर है जो मैंने आपको दिखाया था व्यूवर। इसकी मादी है व्यूवर, इसके पैर पर भी मैंने काट दिए व्यूवर, इस तरफ देखे व्यूवर। और इसके दुम देखे व्यूवर, और इसके व्यूवर पंजे देखे। तो व्यूवर, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में दिए गए बेल के आइकन को भी दबाएं, ताकि हमारे हर वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं अगली वीडियो के लिए। अभी के लिए अल्लाह हाफिज़।